Friends, welcome to the class of English literature. Today we are going to discuss a very interesting topic, that is an essay written by A.G. Gardiner. The title of the essay is On Superstitions. This essay is prescribed for the syllabus of second paper, that is Prose and Fiction of class BA part 2. Superstition is a widely held belief, or we can say irrational belief, in supernatural influences, especially as leading to good or bad luck. A.G. Gardiner, Alfred George Gardiner, was a famous British writer. He was born on 2nd June 1865 and died on 3rd March 1946. He was born in Chelmsford, United Kingdom. Besides being an essayist, he was also a journalist. As a young boy, he worked at the Chelmsford Chronicle and Bournemouth Directory. He was the editor of the Daily News, London. His essays, written under the pen name Alpha of the Blue, are highly regarded. From 1915, he contributed to the Star under the pseudonym Alpha of the Blue. The Star was a London evening newspaper that was founded in 1788. It was the first daily evening newspaper in the world. At that time, the Star had several anonymous essayists whose pseudonyms were the names of stars. Invited to choose the name of a star as a pseudonym, Gardiner chose the name of the brightest star, that is Alpha, in the constellation the Blue. So the pen name Alpha of the Blue, meaning the brightest star in the constellation. So Blue meaning constellation, and Alpha is the name of brightest star. Gardiner was also chairman of the National Anti-Sweating League, an advocacy group which campaigned for minimum wage industry. His essays are characterized by humor and grace. He is unique because he specializes in writing about the basic truth of life in an easy and entertaining manner. The style is natural and lucid, devoid of ornamentation. His famous works are Pillars of the Society, The Warlords, Windfalls, Pebbles on the Shore, Many Furrows, Leaves in the Wind, etc. Now there is an introduction about the essay. In the essay On Superstitions by A.G. Gardiner, we have the theme of fear, control, superstition, logic, tradition, insecurity, and escape. Gardiner describes in an easy and thought-provoking manner how superstitions influence us even today. Today is the time of science. And even today, we are influenced by various superstitions. In this essay, Gardiner has given us an account of some of the common superstitions and the way they influence us. Taken from his Alpha of the Blue second series collection, this essay realizes readers that Gardiner may be exploring the theme of fear. Man has a fear of unknown, and to alleviate this fear, he creates superstitions which may or may not calm his mind. There is name of various historical figures. These names are included in the text of essay. First name is Florence Nightingale. She was a celebrated English social reformer and the founder of modern nursing. Duhamel, pen name of Denis Thévenin, French physician, novelist and poet. Thucydides was a Greek historian who wrote about the war between Athens and Sparta. Pompey was Roman general and statesman. Cato was also Roman statesman, soldier and a philosopher. Crater
elected magistrate of the Roman Republic. Alexander, a very famous name, king of Macedonia, famous emperor. Cicero was Roman philosopher, statesman, and orator. Antony was Roman general and friend to Caesar. And Caesar Augustus was great nephew of Julius Caesar and the first emperor. Now we will begin the text of the essay. Gardiner begins the essay, "It was inevitable that the fact that a murder has taken place at a house with the number 13 in a street, the letters of whose name number 13 would not pass unnoticed. It was inevitable." Inevitable means unavoidable. We cannot avoid this. "It was unavoidable that the fact, if a murder takes place in a house and the number of that house is 13, the letter of whose name number 13 would not pass unnoticed." Means everybody will notice that the number of that house is 13 where the murder has taken place. यानी अगर एक घर में कोई मर्डर हो जाता है और उस घर का नंबर अगर 13 है तो उस नंबर को नोटिस किए बगैर कोई भी नहीं रहेगा. एवरीबडी विल नोटिस नंबर 13. इफ़ वी टुक द लास्ट 100 मर्डर्स दैट हैव बीन कमिटेड आई सपोज वी शुड फाइंड दैट एज मैनी हैव टेकन प्लेस एट नंबर 6 और नंबर 7 और एनी अदर नंबर यू चूज एज एट नंबर 13. राइटर यहाँ बात कर रहे हैं कि अगर हम पिछले 100 मर्डर्स को लें और उसकी स्टडी करें तो राइटर का ये मानना है कि जितने मर्डर 13 नंबर के घर में हुए हैं उतने ही मर्डर नंबर 6, नंबर 7 या किसी दूसरे नंबर के घर में हुए होंगे. दैट द लॉ ऑफ एवरेजेस इज एज इनएक्सोरेबल हियर एज एल्सवेयर. इनएक्सोरेबल मीन्स विच कैन नॉट बी चेंज. तो जो एवरेज का रूल है वो यहाँ भी चेंज नहीं होगा. हर जगह जैसे एवरेज का नियम रहता है वो यहाँ भी एवरेज वही आएगी. मीन्स ही वॉन्ट्स टू सी द मर्डर कैन टेक प्लेस इन एट इन द हाउस ऑफ एनी अदर नंबर. यानी जितने मर्डर नंबर 13 घर में होते हैं उतने ही दूसरे नंबर वाले घरों में भी होते हैं. बट वट इज़ द डिफरेंस इफ़ ए मर्डर टेक्स प्लेस इन द हाउस एंड द हाउस नंबर इज 13 दैट नंबर विल बी नोटिस्ड बाई पीपल. बट दिस कंसिडरेशन डज नॉट प्रिवेंट द वर्ल्ड रिमार्किंग ऑन द फैक्ट वेन नंबर 13 हैज़ इट्स टर्न. यानी ये कंसिडरेशन, हमें पता है कि जितने मर्डर 13 नंबर के घर में हुए हैं उतने दूसरे नंबर वाले घरों में भी होते हैं, लेकिन ये कंसिडरेशन लोगों को रोक नहीं पाता है जब नंबर 13 की बारी आती है. यानी जब नंबर 13 वाले घर में कुछ ऐसी घटना होती है तो वो उसे नोटिस किए बगैर नहीं रहते. नॉट दैट द वर्ल्ड बिलीव्स देर इज एनीथिंग इन द सुपरस्टिशन. ऐसा नहीं है कि संसार ये मानता है कि अंधविश्वास में कुछ है. इट इज़ क्वाइट श्योर और इट इज़ ए मियर चाइल्डिश फूली. ऑफकोर्स निस्संदेह रूप से ये बात सच है. इट इज़ क्वाइट श्योर दैट इट इज़ मियर ए चाइल्डिश फूली. चाइल्डिश फूली मीन्स इमैच्योर बिहेवियर. यानी एक बचकाना मूर्खता है अगर हम ये बिलीव करते हैं, सुपरस्टिशन में अगर हम विश्वास करते हैं. फ्यू ऑफ अस वुड रिफ्यूज टू टेक ए हाउस बिकॉज इट्स नंबर वॉज 13 और डिक्लाइन एन इन्विटेशन टू डिनर बिकॉज देर वर टू बी 13 एट टेबल. यानी हम में से बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो मना कर देंगे 13 नंबर के घर को लेने से, या फिर अगर किसी टेबल पर यानी डिनर के समय 13 लोग मौजूद हैं तो वहाँ उस इन्विटेशन को डिक्लाइन करने वाले लोग भी बहुत कम होंगे. मीन्स वी विल नॉट एडमिट दैट आई एम नॉट गोइंग टू टेक दिस हाउस इफ़ द नंबर ऑफ दैट हाउस इज 13 और इफ़ देर आर 13 पीपल एट अ टेबल देन आई विल नॉट गो फॉर डिनर. यानी हम में से ज़्यादातर लोग जो है, फ्यू ऑफ अस वुड रिफ्यूज टू टेक ए हाउस. यानी हम में से ना के बराबर लोग होंगे जो इस बात के लिए रिफ्यूज़ करेंगे. बट मोस्ट ऑफ अस वुड बी जस्ट ए शेड हैप्पियर इफ दैट डिज़ायरेबल रेजिडेंस वर नंबर 11. लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग जो हैं वो ज़्यादा खुश होंगे अगर उस रेजिडेंस का, उस घर का जिस घर को हम लेने वाले हैं, उस घर का नंबर अगर 11 है तो.
एंड नॉट एनी द लेस प्लीज, और हम कम खुश नहीं होंगे विद द डिनर, उस डिनर के साथ, इफ वन ऑफ द गेस्ट कॉन्ट्रैक्टेड ए चिल दैट केप्ट हिम अवे, यानी हमारा कोई गेस्ट जो है उसको कोई प्रॉब्लम हो गई है फिजिकल, ही सफरिंग फ्रॉम कोल्ड एंड दैट हैज केप्ट हिम अवे, और उसकी वजह से वो डिनर पर नहीं आ पाया है, तो भी हमें एक प्लीजेंट फीलिंग आती है. सो वी आर नॉट एडमिटिंग दीज थिंग्स, वी वुड नॉट कन्फेस दिस लिटिल वीकनेस टू ईच अदर. ये जो वीकनेस हमारे अंदर प्रेजेंट है सुपरस्टिशन की, इसको हम एक दूसरे के सामने कन्फेस नहीं करते हैं, एडमिट नहीं करते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं. वी माइट इवन रिफ्यूज टू एडमिट टू आवर सेल्फ, बट इट इज़ देयर. यहाँ तक कि हम अपने सामने भी इस बात को स्वीकार करने से मना कर देते हैं, बट इट इज़ देयर, बट द सुपरस्टिशन इज़ प्रेजेंट देयर, लेकिन अंधविश्वास हमारे अंदर प्रेजेंट रहता है. सो इन दिस पैराग्राफ वी हैव सीन दैट गार्डिनर हैज़ डिस्क्राइब्ड अबाउट द सुपरस्टिशन दैट इज रिलेटेड टू नंबर 13, दैट इट एग्जिस्ट इज एविडेंट फ्रॉम मैनी इररेफ्यूटेबल साइंस दैट इट एग्जिस्ट. इट रेफर्स टू सुपरस्टिशन, दैट सुपरस्टिशन एग्जिस्ट. इट इज एविडेंट, इट इज क्लियर फ्रॉम मैनी इररेफ्यूटेबल साइंस. इररेफ्यूटेबल दैट विच कैन नॉट बी प्रूव्ड wrong. So there are many signs, many examples which clear this thing that superstition exists. यानी बहुत से उदाहरण हमारे सामने ऐसे हैं जो इस बात को clear करते हैं कि superstition exists करता है. There are numerous streets in London and I dare say in other towns too in which there is no house number 13. बहुत सी गलियां हैं लंदन में ऐसी और दूसरे शहरों में भी लंदन के अलावा, जहाँ पर कि 13 नंबर का घर जो है उस गली में प्रेजेंट है ही नहीं. 12 के बाद सीधा 14 नंबर का हाउस है. एंड आई एम टोल्ड दैट इट इज़ वेरी रेयर दैट ए बेड इन ए हॉस्पिटल बियर्स दैट नंबर. और आई एम टोल्ड, मुझे ये बताया गया कि बहुत कम होता है कि हॉस्पिटल्स में भी 13 नंबर का कोई बेड होता हो. मीन्स हॉस्पिटल में भी 13 नंबर के बेड नहीं होते, ऑथर वॉन्ट्स टू से, और 13 नंबर का घर भी बहुत सी लंदन की स्ट्रीट और दूसरे टाउन की स्ट्रीट ऐसी हैं जहाँ 13 नंबर का घर नहीं होता. द सुपरस्टिशन थ्रेडबेयर दो इट हैज़ वॉन इज स्टिल सफिशेंटली रियल टू एंटर इनटू द कैलकुलेशन ऑफ ए डिस्क्रीट लैंडलॉर्ड इन रिगार्ड टू द लेटिंग क्वालिटीज ऑफ दिस हाउस एंड इनटू द कैलकुलेशन ऑफ ए हॉस्पिटल एज टू द क्यूरेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ ए बेड. सो यहाँ ऑथर ने कहा कि स्ट्रीट जो है उनमें 13 नंबर का घर नहीं होता और जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें 13 नंबर के बेड नहीं होते, 13 नंबर के. तो सुपरस्टिशन का जो थ्रेड बेयर है स्टिल सफिशेंटली रियल टू एंटर, ये वास्तव में एंटर कर जाता है कहाँ, कैलकुलेशन ऑफ ए डिस्क्रीट लैंडलॉर्ड. जब कोई डिस्क्रीट केयरफुल लैंडलॉर्ड जो है वो कैलकुलेशन करता है अबाउट द लेटिंग क्वालिटीज ऑफ हिज हाउस, कि उसके घर की जो किराए पर देने की क्वालिटीज़ हैं उसके बारे में जब वो कैलकुलेशन करता है तो उसकी कैलकुलेशन में ये सुपरस्टिशन जो है वो एंटर कर जाता है. ही थिंक्स दैट इफ द नंबर ऑफ दैट हाउस विल बी 13 नोबडी विल टेक दैट हाउस, तो कोई भी उस घर को किराए पर नहीं लेगा. एंड इट ऑल्सो एंटर्स इन टू द कैलकुलेशन ऑफ ए हॉस्पिटल, और हॉस्पिटल भी जब कैलकुलेशन करता है एज टू द क्यूरेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ ए बेड, यानी उस बेड पर जो मरीज होगा उसके क्योर होने की जो प्रॉपर्टीज़ है, उसके इलाज की जो प्रॉपर्टीज़ है, यानी क्वालिटी ऑफ हीलिंग जो है उसके बारे में जब हॉस्पिटल कैलकुलेशन करता है तो वहाँ भी सुपरस्टिशन एंटर कर जाता है. इन लेटर केस जनरल एग्रीमेंट वुड सपोर्ट द कंसेशन टू द सुपरस्टिशन, आइडल दो दैट सुपरस्टिशन इज़. अब जो बाद का केस है, बाद का केस मीन्स जो हॉस्पिटल का केस है, जनरल एग्रीमेंट वुड सपोर्ट द कंसेशन टू द सुपरस्टिशन, देयर वी कैन गिव ए कंसेशन, वहाँ एक कंसेशन, एक छूट हम दे सकते हैं इस फियर को.
आइडल दो दैट सुपरस्टिशन इज, हालांकि वो सुपरस्टिशन भी आइडल मतलब निराधार है, उसका भी कोई आधार नहीं है, लेकिन सेकेंड केस जो है हॉस्पिटल का जो केस है वहाँ हम सुपरस्टिशन को थोड़ी छूट दे सकते हैं। इसका रीज़न यहाँ ये बताया गया है दैट फिजिकल रिकवरी इज ए मैटर ऑफ द माइंड एज वेल एज ऑफ द बॉडी एंड द स्लाइटेस्ट शेडो ऑन द माइंड मे इन ए कंडीशन ऑफ लो वाइटिलिटी रिटार्ड एंड इवन डिफीट रिकवरी। फिजिकल रिकवरी इज ए मैटर ऑफ द माइंड एज वेल एज ऑफ द बॉडी, क्योंकि उस हॉस्पिटल के बेड पे कोई पेशेंट होगा तो उसकी जो फिजिकल रिकवरी है वो उतनी ही उसकी बॉडी से रिलेटेड है जितनी कि उसके माइंड से, यानी बॉडी की हीलिंग के लिए माइंड जो है उस पर क्या विचार चल रहे हैं उसका भी बहुत असर होता है। सो फिजिकल रिकवरी इज ऑल्सो रिलेटेड टू मेंटल कंडीशन ऑफ द पेशेंट एंड द स्लाइटेस्ट शेडो ऑन द माइंड, और अगर माइंड पर कोई भी स्लाइटेस्ट हल्की भी शेडो पड़ गई यानी कोई भी छोटी सी भी अगर टेंशन आ गई इन ए कंडीशन ऑफ लो वाइटलिटी यानी लो वाइटलिटी की कंडीशन में अगर थोड़ी भी टेंशन माइंड में आ गई दैट ही इज स्लीपिंग ऑन बेड नंबर 13 दैट में रिटार्ड एंड इवन डिफीट रिकवरी, तो उससे उस पेशेंट की जो रिकवरी है दैट विल रिटायर्ड, वो स्टॉप हो जाएगी और हो सकता है उसकी रिकवरी हो ही ना। सो दैट्स व्हाई देर इज़ ए कंसेशन इन द सेकेंड केस, यानी हॉस्पिटल में अगर बेड का नंबर 13 नहीं रखते हैं तो उसको यहाँ जो ऑथर है एसेज हैं एजी गार्डिनर उन्होंने एक तरह से कंसेशन दिया है, यानी वहाँ हम इस बात को छूट दे सकते हैं, और उसका रीज़न उन्होंने यहाँ डिस्क्राइब किया है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल्स almost passionate advocacy of flowers in the sick bedroom was based on the necessity of the creation of a certain state of mind in the patient. Florence Nightingale, she was founder of modern nursing. तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है उन्होंने इस बात की एडवोकेसी की कि जो सिक पर्सन है उसके बेडरूम में फ्लावर्स रखे जाने चाहिए। वो इस बात पर डिपेंड था, इस बात पर आधारित था कि जो पेशेंट है उससे उसका जो माइंड है उसकी जो स्टेट है वो उन फ्लावर्स को देख के एक सर्टन स्टेट क्रिएट होती है उसके माइंड में और उससे उसकी क्या होती है रिकवरी होती है। दैट्स व्हाई फ्लोरेंस नाइटिंगेल वाज इन फेवर ऑफ कीपिंग फ्लावर्स इन सिक पर्सन्स बेडरूम। देर आर फ्यू मोर क्यूरियस रिवोल्यूशंस एंड दैट मूविंग रिकॉर्ड बाय एम जमल of medical experiences during the war then the case of the man who died of a pimple on his nose. Now there is another example. There are few more curious revelation in that moving record by M. Jamal of medical experiences. M. Jamal जो है वो एक physician थे जिन्होंने world war के दौरान काम किया, तो उन्होंने world war के time उनके जो medical experiences थे उनको बताया और उनमें उन्होंने एक पर्सन के केस को बताया हु डाइड ऑफ ए पिंपल ऑन हिज नोज, जिसकी डेथ किसकी वजह से हुई थी उसकी नोज पर पिंपल होने की वजह से। ही हैड बीन हीडियसली म्यूटिलेटेड इन बैटल एंड वॉज ब्रॉट इन टू हॉस्पिटल ए श्योर रैक, तो वो बुरी तरह से हीडियसली म्यूटिलेटेड मीन्स ड्रेडफुली डिसफिगर्ड, बहुत बुरी तरह वो घायल हो गया था एंड श्योर रैक इन टोटल रूइन, बिल्कुल बुरी अवस्था में वो वहाँ आया था हॉस्पिटल में एंड बट ही वॉज स्लोली पैच्ड अप एंड सीम टू हैव बीन सेव्ड, लेकिन वो धीरे धीरे रिकवर कर रहा था, ठीक हो रहा था और उसे बचा लिया गया था। तभी क्या हुआ व्हेन ए पिंपल अपीयर्ड ऑन हिज नोज, तभी उसकी नोज पर एक पिंपल हो गया। इट वॉज नथिंग इन इट सेल्फ, दिस पिंपल वॉज नथिंग इन इट सेल्फ, ये अपने आप में कुछ भी नहीं था, बट इट वॉज इनफ टू प्रोड्यूस ए मेंटल स्टेट दैट चेक द फ्लिकरिंग रिटर्न ऑफ लाइफ, लेकिन ये जो पिंपल अपीयर हुआ उसकी नोज पर इससे उसकी मेंटल स्टेट जो है वो ऐसी हो गई जिससे उसमें जो वाइटलिटी वापस आ रही थी उसने उस पिंपल ने उसको स्टॉप कर दिया, रोक दिया। इट एज्यूम्ड ए फैंटास्टिक इम्पॉर्टेंस इन द माइंड ऑफ द पेशेंट हु हैविंग सर्वाइव्ड द हैवी ब्लोज ऑफ फीट डाइड ऑफ समथिंग लेस देन ए पिन प्रिक, मतलब इट्स फैंटास्टिक इम्पॉर्टेंस इन द माइंड ऑफ द पेशेंट, यानी पेशेंट के माइंड की मेंटल कंडीशन क्या है
जब वो हॉस्पिटल में किसी बेड पर लेटा हुआ है तो उसके माइंड की कंडीशन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है. एक ऐसा पर्सन हु सर्वाइव्ड द हैवी ब्लोज ऑफ इट, यानी युद्ध में इतना घायल होने के बाद भी वो सर्वाइव कर गया और एक पिन चुभने जैसी भी कम चीज़ की वजह से उसकी डेथ हो गई. इट इज़ नॉट डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड दैट सो फ्रेजाइल ए होल्ड ऑफ लाइफ माइट यील्ड टू सडन डिस्कवरी दैट यू वर लेइंग इन नंबर 13 बेड. तो इस बात को समझना मुश्किल नहीं होगा कि हमारे अगर जो पेशेंट है बेड पर, अगर उसका जीवन के प्रति, लाइफ के प्रति होल्ड बहुत वीक है, ही इज़ सफरिंग एंड इफ़ ही सडनली डिस्कवर दैट ही इज़ स्लीपिंग ऑन नंबर 13 बेड, तो हो सकता है कि उसके क्योर होने के चांसेस कम हो जाए. दैट्स वाई गार्डिनर एडवोकेट्स दैट वी कैन गिव कंसेशन टू द सुपरस्टिशन दैट देयर शुड नॉट बी अ बेड हैविंग नंबर 13 इन हॉस्पिटल्स. गार्डिनर फर्दर राइट्स, आई एम नॉट श्योर दैट आई कुड गो इन टू द विटनेस बॉक्स एंड स्वियर that I am wholly immune to these idle superstitions myself. I am not sure. मैं श्योर नहीं हूँ कि मैं विटनेस बॉक्स में जा सकता हूँ और ये कसम खा सकता हूँ कि मैं इस तरह के सुपरस्टिशन से पूरी तरह से आज़ाद हूँ. It is true that of all the buses in London, that number 13 chances to be the one that I constantly use. And I do not remember until now ever to have associated the superstition with it. तो यहाँ गार्डिनर ने एक एग्जाम्पल दिया है कि लंदन में जो बसेस जाती हैं, अगर नंबर 13 बस की अगर बारी आती है तो उसको भी मैं लगातार यूज़ कर रहा हूँ और मुझे याद नहीं आता कि इससे एसोसिएटेड सुपरस्टिशन जो है उसने कभी मुझे इफ़ेक्ट किया हो. एंड सर्टनली आई हैव नेवर हैड एनीथिंग बट द मोस्ट सिविल ट्रीटमेंट फ्रॉम इट. और निश्चित रूप से नंबर 13 बस जो है उससे भी मुझे वही सभ्य ट्रीटमेंट मिलता है. इट इज़ एज वेल बिहेव्ड एज ए बस एंड एज फ्री फ्रॉम अनप्लीजेंट एसोसिएशन एज एनी ऑन द रूट. तो ये भी बहुत अच्छे से बिहेव करने वाली बस और अनप्लीजेंट एसोसिएशन से फ्री है, जैसे कि रोड पर चलने वाली दूसरी बसेज है. सो अकॉर्डिंग टू गार्डिनर देर इज नो डिफरेंस बिटवीन द बस नंबर 13 और बस हैविंग एनी अदर नंबर. आई वुड नॉट चेंज इट्स नंबर इफ आई हैड द पावर टू डू सो. ही सेइंग दैट आई वुड नॉट चेंज द नंबर ऑफ ए बस इफ आई हैड द पावर टू डू सो. यानी अगर मेरे पास पावर भी होती है बस के नंबर को चेंज करने की, तो भी मैं उसके नंबर को चेंज नहीं करूँगा. बट देयर आर अदर सर्कमस्टांसिस ऑफ विच आई शुड फाइंड इट लेस ईजी टू क्लियर माई सेल्फ ऑफ सस्पिशन अंडर क्रॉस एग्जामिनेशन. लेकिन कुछ दूसरी परिस्थितियाँ ऐसी हैं जहाँ मैं अपने आप को कम ईजी पाता हूँ दैट आई कैन नॉट क्लियर माई सस्पिशन. यानी मैं मेरे डाउट को क्लियर नहीं कर पाता क्रॉस एग्जामिनेशन के द्वारा. तो यहाँ तो उसने क्रॉस एग्जामिन कर लिया कि नंबर 13 की बस में भी उसको वैसा ही बिहेवियर मिलता है और अदर नंबर की बसेस में भी उसे वैसा ही ट्रीटमेंट मिलता है. सो देर इज़ नो डिफरेंस फॉर हिम इन नंबर 13 बस और एनी अदर बस. बट देर आर सम अदर ओकेजन्स वेन ही कैन नॉट क्लियर हिज डाउट बाय क्रॉस एग्जामिनेशन. आई नेवर सी ए लेटर. नाउ ही इज टेलिंग अबाउट द सुपरस्टिशन दैट ही बिलीव्स. ही सेज आई नेवर सी ए लेटर against a house side without feeling that it is advisable to walk round it rather than under it. वो कह रहा है कि मैंने कभी भी I never see a ladder against a house. यानी एक घर की दीवार पर एक सीढ़ी लगी हुई है तो मैं ऐसा फील किए बगैर कभी नहीं रह पाता कि ये ज़्यादा एडवाइजेबल होगा कि उस सीढ़ी के नीचे से गुजरने के बजाय उसके ऊपर से निकला जाए. यानी सीढ़ी अगर लगी हुई है दीवार के पास तो उसके नीचे से ना जाया जाए. आई से टू माई सेल्फ दैट दिस इज नॉट होमेज टू ए फुलिश सुपरस्टिशन बट ए ड्यूटी टू माई फैमिली. एंड ही टेल्स द रीजन वाई ही डज नॉट प्रीफर टू गो अंडर द लैडर. वो कहता है कि मेरा ये कोई सुपरस्टिशन के प्रति होमेज नहीं है ऐसा करना, बल्कि मेरी फैमिली के प्रति ड्यूटी है. वन मस्ट थिंक ऑफ वंस फैमिली. एक व्यक्ति को अपनी फैमिली के बारे में सोचना चाहिए. The fellow at the top of ladder may drop anything.
क्योंकि अगर कोई व्यक्ति उस लैडर पर बैठा है टॉप पे, तो वो वहाँ से कोई भी चीज़ गिरा सकता है. ही मे इवन ड्रॉप हिमसेल्फ, हो सकता है वो खुद ही गिर जाए. ही मे हैव हैड टू मच टू ड्रिंक, हो सकता है उसने बहुत ज़्यादा शराब पी रखी हो. ही मे बी ए विक्टिम ऑफ एपिलेप्टिक फिट्स, एंड एपिलेप्टिक फिट्स एज एवरी वन नोज कम ऑन एट द मोस्ट अनरीजनेबल टाइम्स एंड प्लेसेस. और हो सकता है उसको एपिलेप्टिक फिट्स आते हों, और जैसे कि एपिलेप्टिक फिट्स जो होते हैं हर कोई जानता है कि वो अक्सर अनरीजनेबल टाइम और अनरीजनेबल प्लेसेस पर आते हैं. इट इज़ अ मियर मेजर ऑफ ऑर्डिनरी सेफ्टी टू वॉक अराउंड द लैडर. तो लैडर के ऊपर से जा जो मैं गुजरता हूँ, यानी लैडर के नीचे से ना जाके उसके अराउंड में जाता हूँ, तो वो सिर्फ किस लिए है कि मैं सेफ्टी के पर्पज से ऐसा करता हूँ. दैट इज़ नॉट ए होमेज टू सुपरस्टिशन. सो टिल नाउ वी हैव रेड दैट द ऑथर हैज़ टॉक्ड अबाउट टू टाइप ऑफ सुपरस्टिशन. फर्स्ट इज एसोसिएटेड विद नंबर 13, एंड सेकेंड ही इज़ टॉकिंग अबाउट मूविंग अराउंड द लैडर, नॉट अंडर इट. We will discuss next paragraphs in the next lecture.